एक एयरप्लेन 4.5 लाख किलो तक होता है, लेकिन ये एयरप्लेन जब लैंड करता है और जब एयरप्लेन की स्पीड 250 से 300 किलोमीटर तक होती है, जब एयरप्लेन अपने टायरों को रगड़ते हुए रनवे पर लैंड करता है, तो आपने एयरप्लेन के टायरों को रेयरली फटते हुए देखा होगा। इसकी पहली वजह कि एयरप्लेन के टायर को इतना ज्यादा रॉबस्ट बनाते हैं कि ये 300 PSI का फोर्स को सहन कर लेते हैं। कंपैरिजन के लिए ये आपके गाड़ियों से 10 गुना ज्यादा प्रेशर को झेल लेते हैं। दूसरा, इनका आउटर रबर कंडक्टिव, जिसकी वजह से प्लेन का चार्ज जब जमीन से टच होता है तो स्पार्क क्रिएट नहीं होता, और ये फ्लेक्सिबल भी होता है, जिससे एक ग्रिप मिलती है। लेकिन साइड इफेक्ट ये होता है, रनवे पर हर दिन 5000 किलो रबड़ रनवे पर जमा हो जाता है। रही बात टायरों की ब्लास्ट होने की, तो प्लेन के टायरों में नाइट्रोजन गैस भरी जाती है, जिससे वो ब्लास्ट नहीं होते।